अस्सलामुअलैकुम, मैं तबरेज़ मिस्त्री भागलपुर 0 माइल बिहार से। अपने पास एक स्कॉर्पियो आई है S5 BS6। इसमें की प्रॉब्लम है, गाड़ी वाले का सेल्फ ख़राब हो गया था। जो धक्का मारे तो एक्सीलेटर दे दी था और टाइमिंग छड़प लिया। तो बनाने की वीडियो के साथ देखिए क्या प्रॉब्लम निकला इसमें। टाइमिंग कवर का अपना टैपिट कवर भी खोलने वाला है। इसका 12 नंबर बोल्ट जो है वैक्यूम का एक खोल लेंगे, यहाँ रहता है। और इसके बाद ये 6 बोल्ट खोल लेंगे, 6 बोल रहे हैं, 5 बोल्ट खोल लेंगे, 2 5। उसके बाद टाइमिंग कवर का मेन पुल्ली खोल लेते हैं, तब निकालेंगे। टाइमिंग अभी जो है हम लोग लॉक कर दिए। इसका देखते हैं टाइमिंग कितना भागा हुआ। इसमें अभी हम लॉक कर दिए, वहाँ पे अभी टाइमिंग कवर निकालते हैं। उसके बाद दिखाते हैं कितना टाइमिंग इसका भागा हुआ है। इसके कारण ही गाड़ी को खोलना पड़ रहा है हमें। टैपिट कवर वगैरह भी देख लेंगे, चले वगैरह तो नहीं टूटा। सारा बोल्ट जो है 12 नंबर अपना खुल चुका है, देखिए ये खुल रहा है। अब इसका जो है टाइमिंग कवर निकालेंगे अपन लोग। उसके बाद फिर टैपिट कवर निकालेंगे, क्योंकि पहले टाइमिंग कवर निकलेगा तभी टैपिट कवर इसका निकलेगा। और टाइमिंग कवर अब निकालते हैं, उसके बाद टैपिट कवर निकालते हैं, दिखाते हैं कितना टाइमिंग इसका आउट हुआ है ना। ये टाइमिंग कवर जो है अब अपना निकल चुका है, सारा खुल चुका है। ये देखिए इसमें कभी कुछ नहीं निकला टूटा हुआ। अब देखते हैं वहाँ चैन की तरफ। ये अपना सब खुल चुका है। ये देखिए, ये ज़रा सा जो टाइमिंग है ये वाला पोजीशन का, ये इनटेक कैम, इसी का टाइमिंग भागा हुआ है, जिसके कारण ये आवाज़ अपना चेंज हो गया। क्योंकि सारा चीज़ खोले हैं, दोबारा खोलना ना पड़े, जिसके कारण अभी हम लोग टैपिट कवर भी खोलेंगे इसका। और उसके बाद जो है चेले सारा चेक करेंगे। उसके बाद इसका टाइमिंग मिला करके इसको पैक करेंगे पूरा सिस्टम को। तो अभी आगे से कुछ टूटा वूटा हुआ तो नहीं दिख रहा। यही है स्कॉर्पियो BS6 S5। अब इसका टैपिट कवर खोलते हैं। इसमें अभी तक एक बीमारी मिला है, ये देखिए ये अपना ये लूज हो गया है। अब देखते हैं इसको खोल के, कहीं इसका गुना ख़राब तो नहीं हो गया या टूट गया है। ये हम लोग लूज़ नहीं किए हैं, लेकिन ये पहले से ऑलरेडी टाइमिंग आउट होने के कारण लगता है लूज़ हो गया था। सो टैपिट कवर भी अपना खुल चुका है। और जो है ये केम का जो है ये भी टूट चुका। देख सकते हैं ये केम वाला। चले तो अपना टूटा हुआ कोई भी नहीं दिख रहा है। सारा ये चल ठीक है इसका। देखते हैं अब इसमें जो है इसका केम का क्या करना है, दिखाते हैं। नया डालना पड़ेगा यार। केम भी अभी हम दूसरा डाले हैं, अपने पास एक केम था, अभी हम दूसरा डाले हैं।
और पुराना वाला केम है, पुराना वाला केम ये रहा। कभी ब्रेक का दिक्कत आ सकता था इसमें वैक्यूम का, इसीलिए हमने इसको चेंज कर दिया। ये दूसरा वाला ये लगा चुके हैं। चैन भी चेंज करेंगे। अपना जो है चैन न्यू डाल दिए हैं इसमें, चैन भी, क्योंकि टाइमिंग छड़ा गया था तो 1,80,000 गाड़ी चल चुकी थी। तो टाइमिंग चैन है, 2 ब्रैकेट, ये दोनों हम नया लगाए हैं। अब आगे सारा टैफिट कवर वगैरह फिटिंग हो गया। अब इसका टाइमिंग कवर लगाएंगे और टाइमिंग इसका जो है एक दिखाएं आपको। पहले यहाँ लॉक होती है, सेल्फ के नीचे जो बोल्ट घुसा हुआ है ये इसमें, और केम जो है वहाँ। ये चैन छड़पा, ये वाला गुना भी इसका स्लिप हो गया, तो अभी जो है इसका जो है पीतल भर के इसका गुना बनवाएंगे। ये स्लिप कर गया जिसके कारण हम आगे नहीं लगा पाए टाइमिंग कवर, और क्योंकि रमज़ान का टाइम चल रहा है जिसके कारण अभी हम 5 बजे चले जाते हैं। और आज सुबह में अभी हम फिर इसको करवा रहे हैं। इसके बाद फिटिंग करते हैं टाइमिंग कवर। ये गुना बनाने के बाद पीतल का सॉकेट लगेगा इसमें, इसके बाद टाइट होगा। तो हम अभी इसका हॉल बढ़ा रहे हैं ड्रिल चला के। ड्रिल चला के इसका हॉल बढ़ा रहे हैं ताकि इसमें सॉकेट बना के गुना किया जा सके। ठीक है। अब इसमें सॉकेट करिए तब टाइट होगा। अब इसमें टप चला रहे हैं ओवर साइज का, 13 नंबर की साइज। फिर इसके बाद इसमें पीतल का सॉकेट ठोकाएगा। फिर उसके बाद 10 नंबर जो है साइज का गुना बनेगा इसमें, तब जाके ये अपना कंप्लीट हो जाएगा। चैन जो सड़पा उसी कारण ये इसका बोल्ट स्लिप कर गया। गाड़ी वाले ने धक्का मार के गाड़ी को स्टार्ट किया और एक्सीलरेटर दे दिया था, इसी कारण ये हुआ। सॉकेट भी कंप्लीट हो गया, टाइट हो चुका। टाइमिंग कवर फिटिंग हो चुका है, टाइट हो रहा है सारा। गाड़ी अपनी कंप्लीट हो चुकी है, स्टार्ट हो गई है गाड़ी। आप देख सकते हो कोई भी आवाज़ नहीं है। गाड़ी में इसका टाइमिंग आउट हो गया था, केम टूट गया था पीछे का, यही प्रॉब्लम था। गाड़ी एकदम स्मूथ हो गई। अब तो टेस्ट ड्राइव लेते हैं। पीछे लाइट आ रहा, पूरा खुला था इसलिए देखते हैं इसमें किस चीज़ का चेक लाइट आता है। तो स्कैनर लगा दिए हैं। तो सारा कोड अपना पेंडिंग में है, तो इसको जो है सबको क्लियर करते हैं।
तो चेकलेट अपनी जा चुकी है सारी, गाड़ी कंप्लीट है।